मेरी गाड़ी रेडी हो चुकी है, चलो। अरे आंटी कहाँ है? अरे ये गाड़ी अंदर नहीं जाएगी। चल ठीक है, ये गंदी संदी गाड़ी पता नहीं कहाँ से लेकर चले आते हैं। चलो चलो, अब इसको अच्छे से पेंट करेंगे। वाह, ये देखो, अब लगाएंगे ये वाली पेंट। अब गाड़ी को बना देंगे हम हीरो होंडा। वाह, ये देखो कितनी प्यारी अब गाड़ी लगेगी मेरी। इसने क्या कहा था बुड्ढी ने? देखो कितनी प्यारी मेरी गाड़ी लग रही है। इसको अच्छे से सजा देंगे। वाह, ये देखो अब तो जाएगी ना आंटी? हाँ हाँ, अब तो बैठ चल।